Hello viewers, welcome to ICSC board class 10 physics episode 8.4. So far we have seen about the electric current, we have seen about the resistance, we have also seen about the conductance, laws of resistance, we have seen about Ohm's law, then ohmic resistors and non-ohmic resistors. So in this episode we are going to see about the series connection, parallel connection, their expressions and EMF. So let us move on to the topic, that is series connection. See, the name itself, series, that means it is connected one by one. So what is the definition says? When a number of resistors are connected end to end such that the tail of one resistor is connected to the initial part of the resistor of another resistor so as to come in forming a closed electric circuit, then such circuit is known as series circuit. सीरीज सर्किट का मतलब क्या होगा कि एक रेजिस्टर दूसरे रेजिस्टर के साथ एंड टू एंड में कनेक्ट किया है और वो क्लोज सर्किट इलेक्ट्रिक सर्किट बना रहे हैं तो उसे कहते हैं सीरीज सर्किट. जैसे कि एज फॉर एग्जांपल इन द डायग्राम इफ यू सी R1, R2 एंड R3 आर द थ्री रेजिस्टर्स विच आर कनेक्टेड एंड टू एंड बिटवीन EF, FG एंड GH. बिटवीन ई टू एच आप देखोगे यहाँ पर तो ये एक रेजिस्टर है, ये दूसरा रेजिस्टर है और ये तीसरा रेजिस्टर है. तीनों तीन रेजिस्टर एक दूसरे के साथ एंड टू एंड में कनेक्ट किया है ताकि वो एक क्लोज इलेक्ट्रिक सर्किट बना सके. इसे कहते हैं सीरीज सर्किट. इट इज़ वेरी क्लियर दैट इफ सर्टन नंबर ऑफ चार्जेस फ्लो पर यूनिट टाइम फ्रॉम अ सेल इन टू द सर्किट देन एवरी एलिमेंट ऑफ द सर्किट विल हैव द सेम नंबर ऑफ चार्जेस फ्लोइंग थ्रू इट. That means the current flowing through all the elements of the circuit is same. उसका मतलब क्या हुआ कि सीरीज कनेक्शन के अंदर मान लो कि भाई 10 एम्पियर का करंट जा रहा है तो एलिमेंट कोई भी एलिमेंट होगा उसमें 10 एम्पियर का करंट ही बाहर निकलेगा. अगर ई टू एफ में 10 एम्पियर गया तो एफ टू जी में भी 10 एम्पियर जाएगा, जी टू एच में भी 10 एम्पियर जाएगा क्योंकि ये सीरीज में कनेक्टेड है. सीरीज का मतलब होता है एक एंड टू द अनदर एंड ऑफ द रेजिस्टर्स आर कनेक्टेड टू फॉर्म अ क्लोज सर्किट. जैसे कि यहाँ पर R1, R2, R3 एक दूसरे के साथ कैसे कनेक्टेड किया है तो मान लो कि भी ई एफ में जो करंट गया है वो बाहर भी उतना ही, जितना करंट ई एफ में जाएगा उतना ही बाहर ई एफ में से बाहर निकलेगा, एफ जी में जितना जाएगा उतना ही एफ जी में से बाहर निकलेगा, जी एच में जितना गया उतना ही जी एच में से बाहर निकलेगा. मान लो 10 एम्पियर जा रहा है तो बाहर कितना निकलेगा, 10 एम्पियर. So that is what the thing says, that is what the characteristics of this series circuit, the amount of current or the number of charges flowing per unit time or the current that is passing in the series connection or a series circuit, that current is going to remain same throughout the all of its elements. So that is the important point in the series circuit. Let us see the characteristics. The current flowing through the series in a series remains the same in all the elements of the circuit. There is a continuous drop of potential all along in the series circuit and the potential difference goes on increasing. बढ़ता जाएगा, potential difference बढ़ता जाएगा, potential difference बढ़ता गया यानी कि current बाहर निकलता जाएगा. There is a continuous drop of potential और potential कम होता जाएगा. If V is the total drop in the potential difference across all the resistors between R1, R2 and R3 and that potential drop is V1, V2 and V3 for the individual drop of the potential for the resistance R1, R2 and R3, then across the circuit E2H, yani ki across the circuit, yani ki across the resistors from E2H, the total amount of volt or you can say potential difference between E2H will be V1 plus V2 plus V3. So V is equal to V1 plus V2 plus V3. क्या कि यहाँ पे same क्या रहने वाला है, current same रहेगा, क्या डिफरेंस आने वाला है, पोटेंशियल डिफरेंस है क्योंकि सभी रेजिस्टर्स एक जैसे नहीं है, रेजिस्टर्स अलग अलग है. अगर सेम होते तो क्या होता, R1 लिखा होता लेकिन अलग अलग रेजिस्टर्स है. R1 का पोटेंशियल डिफरेंस कितना है बिटवीन द ई एन एफ, पोटेंशियल डिफरेंस फॉर द R1 इज 0.4 वोल्ट. पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन एफ एंड जी रेजिस्टर R2 इज 0.5 वोल्ट.
एंड बिटवीन जी एंड एच रेजिस्टर आर थ्री पोटेंशियल डिफरेंस इज 0.64। उसका मतलब ये हुआ कि रेजिस्टर्स अपने अपने अपना खुद का एक पोटेंशियल डिफरेंस लेके आया हुआ है, लेकिन करंट तो सेम रहने का। करंट जितना आर वन में जाएगा उतना ही आर टू में जाएगा, उतना ही आर थ्री में जाएगा, भले ना उसके पास रेजिस्टर्स अलग अलग हो, लेकिन करंट तो सेम फ्लो होने वाला है। सिर्फ क्या चेंज हो गया, वोल्ट चेंज हो जाएगा। तो पूरा सर्किट का जो पोटेंशियल डिफरेंस है दैट इज स्टार्टिंग फ्रॉम ई टू एच इज डिफरिंग, तो उसका वोल्ट कितना होगा, तो वी वन प्लस वी टू प्लस वी थ्री। सो दिस इज अबाउट द सीरीज सर्किट। वन सेकेंड, लेट अस सी द डेफिनेशन। वेन द नंबर ऑफ रेजिस्टर्स आर कनेक्टेड एंड टू एंड सच दैट द टेल ऑफ वन रेजिस्टर इज कनेक्टेड टू द इनिशियल एंड ऑफ द अनदर रेजिस्टर सो एज टू फॉर्म अ क्लोज सर्किट, देन सच सर्किट इज नोन एज सीरीज सर्किट। सो आई होप यू अंडरस्टूड अबाउट द सीरीज सर्किट एंड द कैरेक्टरिस्टिक्स, इट इज वन ऑफ द इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। लेट अस सी द एक्सप्रेशन फॉर रेजिस्टेंस इन सीरीज। मान लो कि भाई तीन रेजिस्टर्स है अलग अलग रेजिस्टेंस के, और वो सीरीज कनेक्शन में ज्वाइन किया है। जैसे कि आप फिगर में देखोगे तो फिगर में पता चलता है आपको कि R1, R2 एंड R3 आर कनेक्टेड इन अ सीरीज बिटवीन द एंड पॉइंट्स ऑफ R1 देयर इज वोल्ट V1, बिटवीन द एंड पॉइंट्स ऑफ R2 देयर इज पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ वोल्ट V2, एंड बिटवीन द एंड पॉइंट्स ऑफ R3 देयर इज अ पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ V3। वॉट इज इट गोइंग टू रिमेन सेम, करंट I इज गोइंग टू रिमेन सेम। सो लेट अस सी द थियरी पार्ट। So consider the three resistance R1, R2, R3 connected in series such that I is the current flowing through them, यानी कि करंट तो सभी में सेम रहने वाला है, R1 में भी सेम, R2 में भी सेम, R3 में भी सेम। सिर्फ क्या डिफरेंस रहेगा, पोटेंशियल डिफरेंस रहेगा, और टोटल पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ अ सर्किट कितना होगा, V इज इक्वल टू V1 प्लस V2 प्लस V3। सो V इज द कंबाइंड पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ ऑल द रेजिस्टर्स इन द सीरीज, देन V इज इक्वल टू V1 प्लस V2 प्लस V3। दिस इज अवर इक्वेशन A। अप्लाइंग ओम्स लॉ फॉर ईच ऑफ द रेजिस्टर्स वी गेट, ओम्स लॉ क्या है, V इज इक्वल टू IR। तो यहाँ पर ओम्स लॉ लगाएंगे R1 के लिए, R2 के लिए, R3 के लिए, तो क्या मिलेगा, V1 इज इक्वल टू IR1। I क्यों, I में I1 क्यों नहीं लिखा, क्योंकि I करंट है वो सेम रहने वाला है R1 में, R2 में, R3 में, सिर्फ पोटेंशियल डिफरेंस और रेजिस्टेंस उसका अलग अलग होगा। सो V2 के लिए R2 के लिए होगा V2 इज इक्वल टू IR2, R3 के लिए होगा V3 इज इक्वल टू IR3। नाउ एडिंग द इक्वेशंस 1, 2 एंड 3 व्हाट वी गेट, V1 प्लस V2 प्लस V3 इज इक्वल टू IR1 प्लस IR2 प्लस IR3। बट V1 प्लस V2 प्लस V3 अकॉर्डिंग टू द इक्वेशन A, अगर आप इक्वेशन A में देखोगे तो इक्वेशन A में क्या है, V1 प्लस V2 प्लस V3, तो वो यहाँ पे रिप्लेस करवा दिया। सो V इज इक्वल टू I को कॉमन निकाला, सो ब्रैकेट में R1 प्लस R2 प्लस R3। सो इक्वेशन B, फ्रॉम इक्वेशन B V इज इक्वल टू IR, तो V की जगह पे हम क्या लिखेंगे, IRS लिखेंगे। S क्यों लिखा, क्योंकि वो सीरीज सर्किट है, S इज रिप्रेजेंटिंग द सीरीज सर्किट, वो कंप्लीट सर्किट कौन सा है, सीरीज का है, इसलिए हमने IRS लिखा है। सो इफ यू सी हियर आई हैव रिटन IRS, S के लिए क्या आएगा, सीरीज सर्किट आएगा, इसलिए हमने S लिखा है यहाँ पर। तो यहाँ पे वी की जगह पे, यहाँ पे वी इज इक्वल टू IR, तो वी की जगह पे हम क्या लिखेंगे, IRS इज इक्वल टू IR1 प्लस R2 प्लस R3, दिस आई एंड दिस आई कैंसल, तो बाकी क्या रहेगा, RS इज इक्वल टू R1 प्लस R2 प्लस R3। RS रिप्रेजेंट्स द रेजिस्टेंस इन द सीरीज इज इक्वल टू टोटल रेजिस्टेंस ऑफ द इंडिविजुअल रेजिस्टर्स दैट इज R1 प्लस R2 प्लस R3। अगर n नंबर ऑफ रेजिस्टर्स होता तो हम क्या लिखते, R1 प्लस R2 प्लस R3 प्लस डैश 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 n, सो दैट इज व्हाट इज गोइंग टू बी। सो हियर यू कैन से RS इज इक्वल टू n नंबर ऑफ रेजिस्टेंस। कंक्लूशन क्या मिला हमें, भाई टोटल रेजिस्टेंस इन अ सीरीज सर्किट इज इक्वल टू द सम ऑफ इंडिविजुअल रेजिस्टेंस, सो टोटल रेजिस्टेंस इन अ सीरीज सर्किट, सो RS इज इक्वल टू R1 प्लस R2 प्लस R3। और दूसरा क्या मिला, ये टोटल रेजिस्टेंस इन द सीरीज सर्किट इज ऑलवेज मोर देन एनी ऑफ द इंडिविजुअल रेजिस्टेंस इन द सीरीज सर्किट, यानी कि R1 0.4 है, मान लो भाई 0.4 है, 0.5 है, 0.6 ओम्स है, तो सबको मिला के जितना सबका टोटल करोगे वो बढ़ जाएगा यहाँ पे। सो 0.4, 0.5, 0.6, सो 4 प्लस 6 10 प्लस 5 15, सो 0.15, सो 0.15 इज ग्रेटर देन द इंडिविजुअल रेजिस्टर्स ऑफ R1, R2 एंड R3। सो दैट इज द कंक्लूजन ऑफ द सीरीज कनेक्शन एंड द एक्सप्रेशन दैट व्हाट वी हैव ऑब्टेंड इज दिस वन, दिस इज द एक्सप्रेशन दैट वी हैव ऑब्टेंड। So here you have to remember, in series you always have to add the resistors R1 plus R2 plus R3 resistance,
राइट, रेजिस्टर का जो रेजिस्टेंस है वो सबको ऐड कर दो तो टोटल रेजिस्टेंस सर्किट का मिल जाएगा। ओके, लेट अस मूव ऑन टू द पैरेलल सर्किट। पैरेलल सर्किट का मतलब क्या, सीरीज में तो एक के बाद एक कनेक्ट करते थे, पैरेलल में तो क्या सबको एक एक ही एंड पॉइंट होगा और एक ही इनिशियल पॉइंट होगा, यानी कि इनिशियल पॉइंट यहाँ से करंट यहाँ से जा रहा है ना, तो करंट एंटर्स, इलेक्ट्रॉन्स आर फ्लोइंग फ्रॉम नेगेटिव, सो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से जाएगा और करंट यहाँ से जाएगा, बिकॉज इलेक्ट्रॉन्स एंड करंट आर बोथ ऑफ देम फ्लोइंग इन द ऑपोजिट डायरेक्शन। इलेक्ट्रॉन्स कहाँ से निकलेंगे, नेगेटिव टर्मिनल से, और कहाँ की किसकी ओर जाएगा, पॉजिटिव टर्मिनल की ओर जाएगा, और करंट कहाँ से निकलता है, पॉजिटिव टर्मिनल से निकलता है और किसकी ओर जा रहा है, नेगेटिव टर्मिनल की ओर। तो यहाँ पर आप देखोगे तो इनिशियल पॉइंट कौन सा है, पी, बराबर, क्योंकि करंट वहाँ से जा रहा है, और एंडिंग पॉइंट कौन सा है, क्यू। अगर आप इलेक्ट्रॉन्स देख रहे हो, सी पॉजिटिव, ये पॉजिटिव वाला पर, लेट मी जूम इन, ओके सॉरी, सो जूम करते हैं, तो जूम करोगे तो पता चलेगा इसमें, ज़रा ध्यान दो यहाँ पर कि भाई ये पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव का मतलब क्या, करंट इस तरह से जाएगा, तो करंट आई, और ये नेगेटिव है वो क्या जाने वाला है, इलेक्ट्रॉन्स। तो हम करंट के बारे में बात करते हैं क्योंकि करंट एमीटर में जाने के बाद कितना करंट जा रहा है वो पता चल रहा है कि भाई इतना करंट जा रहा है, लेकिन एमीटर यहाँ पर कितना जाएगा वो बता रहा है। समझ में आ रहा है कि नहीं। सो इलेक्ट्रॉन्स कहाँ से निकल रहे हैं, इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से जाएगा, बराबर, सो दैट इज़ व्हाट इट इज़। सो इलेक्ट्रॉन्स एंड करंट बोथ ऑफ देम आर मूविंग इन द अपोजिट डायरेक्शन। सो इनिशियल पॉइंट पी आप गिनो करंट के लिए, या तो फिर इनिशियल पॉइंट क्यू गिनो आप इलेक्ट्रॉन्स के लिए, कोई फर्क नहीं पड़ता, हमें सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि हाँ यहाँ पर रेजिस्टर्स जो है वो एक दूसरे के साथ पैरेलल कनेक्शन में आने चाहिए। आप इलेक्ट्रॉन्स गिनो या करंट गिनो, क्योंकि बोथ ऑफ देम आर मूविंग इन द ऑपोजिट डायरेक्शन, तो वो करंट ही बताएगा आपको एम मीटर के अंदर, बराबर। तो मान लो कि हमने यहाँ से स्टार्ट किया, यहाँ से, तो यहाँ पे क्या फ्लो हो रहा है, इलेक्ट्रॉन्स, जैसे इलेक्ट्रॉन्स जाएगा, क्योंकि हमें रेजिस्टेंस इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर डिपेंडेंट है, तो जैसे इलेक्ट्रॉन्स जाएगा तो वो अपने रेजिस्टेंस के हिसाब से R1 में जाएगा, अपने रेजिस्टेंस के हिसाब से R2 में जाएगा, अपने रेजिस्टेंस के हिसाब से R3 में जाएगा, फिर यहाँ से कितना बाहर निकलता है वो करंट हमें बताएगा, यहाँ से कितना करंट फ्लो हो रहा है वो हमें A मीटर में बताएगा, यहाँ से कितना करंट फ्लो होता है वो A3 में बताएगा, तीनों तीन को मिला के फिर हमें पता चलेगा कि तीनों तीन का मिला के इतना यहाँ पे होता है कि नहीं। सो यहाँ पर करंट को डिवाइड कर दिया अकॉर्डिंग टू द रेजिस्टेंस, सो पोटेंशियल डिफरेंस तो सेम ही रहने वाला है। इफ़ यू सी द पोटेंशियल डिफरेंस इज बिटवीन पी पॉइंट एंड क्यू पॉइंट, सो पोटेंशियल डिफरेंस इज गोइंग टू रिमेन सेम फॉर द रेजिस्टेंस R1, R2 एंड R3, बिकॉज दे आर कनेक्टेड टू ऑल नेगेटिव पॉइंट एंड द नेगेटिव एंड द टर्मिनल इन अ पैरेलल वंस, सो दे आर पैरेलल टू ईच अदर। बट करंट का जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, जो इलेक्ट्रॉन्स जा रहे हैं कितना इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे जाएगा वो उसके रेजिस्टेंस के हिसाब से, कितना इसमें जाएगा उसके रेजिस्टेंस के हिसाब से, कितना इसमें जाएगा रेजिस्टेंस के हिसाब से, कितना बाहर निकल रहा है वो यहाँ पे एमीटर में बता देगा करंट कितना पास हुआ था इसमें से, और फिर सबको मिला के A1, A2 और A3 मिला के यहाँ पे पता चलेगा हमें कितना टोटल होता है। सो यहाँ पर वोल्ट मीटर इज गोइंग टू रिमेन सेम, द पोटेंशियल डिफरेंस, वोल्ट मीटर विच इज़ यूज फॉर मेजरिंग द वोल्ट इज गोइंग टू रिमेन सेम, पोटेंशियल डिफरेंस इज गोइंग टू रिमेन सेम बिटवीन द पॉइंट्स पी एंड क्यू, और यू कैन से दैट द पोटेंशियल डिफरेंस फॉर ऑल द रेजिस्टर्स इज गोइंग टू रिमेन सेम बिकॉज दे आर ऑल कनेक्टेड इन अ पैरेलल सर्किट। सो लेट अस सी द डेफिनेशन ऑफ पैरेलल सर्किट। व्हेन द नंबर ऑफ रेजिस्टर्स आर कनेक्टेड इन सच अ वे दैट दे हैव कॉमन पॉजिटिव एंड नेगेटिव पॉइंट्स, तो यहाँ पे कॉमन पॉजिटिव एंड नेगेटिव पॉइंट्स हो गया। R1, R2, R3 का कॉमन पॉजिटिव पॉइंट कौन सा है, पी। R1, R2 एंड R3 का कॉमन नेगेटिव पॉइंट कौन सा है, क्यू। सो कॉमन पॉजिटिव एंड नेगेटिव पॉइंट टर्मिनल्स हो गए। देन द सीरीज, तो यहाँ पे सीरीज नहीं आएगा, देन सीरीज इज नॉट कंसिडर्ड बिकॉज दे आर हैविंग द सेम टर्मिनल पॉजिटिव एंड द सेम नेगेटिव टर्मिनल फॉर रेजिस्टेंस R1, R2 एंड R3, इसलिए सीरीज नहीं आएगा। ये कौन सा आएगा, पैरेलल आएगा। तो पैरेलल का डेफिनेशन क्या हो गया कि जो भी रेजिस्टेंस हमने अटैच किए हैं उसका एक कॉमन पॉजिटिव पॉइंट और एक कॉमन नेगेटिव पॉइंट यानी कि टर्मिनल्स होने चाहिए, देन द रेजिस्टेंस इज टू बी कनेक्टेड इन पैरेलल। द मेन करंट ऑन द एंटरिंग द रेजिस्टेंस डिवाइड्स इन द इनवर्स प्रोपोर्शन ऑफ द रेजिस्टेंस, क्योंकि वो इनवर्स प्रोपोर्शन है ऑफर्ड बाय द रेजिस्टेंस। However, the sum total of the current flowing through the individual resistors is going to the equal to the total current passing through the complete circuit. So, I is equal to I1 plus I2 plus I3. So, that's what it becomes. I is equal to I1 plus I2 plus I3. वो आपको याद रखना है। Furthermore, potential difference जो है between points P and Q are going to remain same because they all are having the same positive and negative terminals. They have common positive and
negative terminals for all the three resistors R1, R2 and R3. I hope you understood this one. For the parallel circuit, let us see the characteristics. Potential difference is going to remain same for all the three resistors. Because why? Because they all are having common positive and negative terminals. करंट जो है अपने रेजिस्टेंस के हिसाब से वो डिवाइड हो जाएगा, वो इनवर्स रेशियो में आएगा रेजिस्टेंस के हिसाब से, और टोटल नंबर ऑफ टोटल अमाउंट ऑफ करंट पासिंग थ्रू द रेजिस्टेंस R1, R2, R3 इज इक्वल टू द टोटल अमाउंट ऑफ करंट पासिंग थ्रू द होल सर्किट. देयरफॉर I इज इक्वल टू I1 प्लस I2 प्लस I3. समझ में आया? सो दैट इज द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ पैरेलल सर्किट. सो लेट अस मूव ऑन टू द एक्सप्रेशन. एक्सप्रेशन क्या कह रहा है कि भाई एक्सप्रेशन के अंदर सबसे पहले आपको तो डायग्राम ड्रॉ करना है. एक्सपेरिमेंट करोगे तो एक्सपेरिमेंट इसी तरह से आपको रेजिस्टर्स को जोड़ना है जिसके अंदर कॉमन पॉजिटिव एंड नेगेटिव पॉइंट्स हो. देखा आपने करंट इस बाजू से जा रहा है, सो दिस इज पॉइंट करंट. लेट मी सी हियर, दिस इज द करंट. इट इज एंटरिंग एंड इट इज डिवाइडिंग अकॉर्डिंग इट टू इट्स रेजिस्टेंस. रेजिस्टेंस के हिसाब से वो क्या हो गया अपने आपको वो डिवाइड कर रहा था. अगर रेजिस्टेंस ज़्यादा है तो करंट कम फ्लो होगा, रेजिस्टेंस कम है तो ज़्यादा फ्लो होगा, और कम है तो आसानी से फ्लो हो सकता है करंट. राइट, सो आई होप यू अंडरस्टूड द डायग्राम. कंसीडर द थ्री रेजिस्टर्स ऑफ रेजिस्टेंस R1, R2 एंड R3 कनेक्टेड इन द पैरेलल सच दैट रेजिस्टेंस इन पैरेलल, यर पी का मतलब होता है पैरेलल, इज कंबाइंड इन कंबाइंड रेजिस्टेंस. व्हेन सो RP इज अ कंबाइंड रेजिस्टेंस, लाइक R1, R2 एंड R3 आर द इंडिविजुअल रेजिस्टेंस. व्हेन V इज द पोटेंशियल difference across the resistors having a common point positive terminal and negative terminal, and the current is passed when electrons are passed, or we can say when the current is passed through the main circuit, then I1, I2 and I3 currents are flowing from R1, R2 and R3 respectively depending upon its resistance. Therefore I is equal to I1 plus I2 plus I3. This is our equation A. Therefore I is equal to V अपॉन RP. किसके लिए? वो ओम्स लॉ के, ओम्स लॉ से आया. ओम्स लॉ क्या कह रहा है? ओम्स लॉ कह रहा है V इज इक्वल टू IR. देयरफॉर I इज इक्वल टू V अपॉन RP. तो ये हमें ये लिखना है. तो ये I की जगह पे हम यहाँ पे ऐसा लिख सकते हैं, V इज I की जगह पे V अपॉन RP लिख सकते हैं, और I1 की जगह पे V अपॉन R1, V अपॉन R2, V अपॉन R3 लिखेंगे, क्योंकि वो हमारे इंडिविजुअल रेजिस्टर्स में से जो करंट पास हो रहा है उसके बारे में बात कर रहे हैं. जब तीनों इक्वेशंस को हम ऐड करेंगे, यानी 1, 2, 3 को ऐड करेंगे, तो हमें मिलेगा I1 प्लस I2 प्लस I3 इज इक्वल टू V अपॉन R1 प्लस V अपॉन R2 प्लस V अपॉन R3. अकॉर्डिंग टू द इक्वेशन A, और यू कैन से फ्रॉम इक्वेशन A वी कैन से I1 प्लस I2 प्लस I3 इज इक्वल टू I. तो हमने यहाँ पर इसका जो वैल्यू है वो यहाँ पर हमने रिप्लेस करवा दिया. सो I इज इक्वल टू, और V को कॉमन निकाल दिया. सो I इज इक्वल टू V ब्रैकेट 1 अपॉन R1 1 प्लस 1 अपॉन R2 प्लस 1 अपॉन R3. नाउ I का वैल्यू क्या है? I का वैल्यू मीन्स अकॉर्डिंग टू द ओम्स लॉ फॉर द होल कंप्लीट, दैट इज V अपॉन RP. तो यहाँ पे V अपॉन हमने RP लिखा, V एंड दिस V कैंसल. सो व्हाट इज रिमेनिंग? 1 अपॉन RP इज इक्वल टू 1 अपॉन R1 प्लस 1 अपॉन R2 प्लस 1 अपॉन R3. सो देयरफॉर 1 अपॉन RP इज इक्वल टू 1 अपॉन R1 प्लस 1 अपॉन R2 प्लस 1 अपॉन R3. अगर n नंबर ऑफ रेजिस्टेंस है तो 1 अपॉन RP इज इक्वल टू n अपॉन R, और यू कैन से RP इज इक्वल टू R अपॉन n. सो ये सिर्फ इनवर्स कर दिया, यहाँ पे जो है वो सिर्फ ऊपर नीचे इनवर्स कर दिया, तो हमें ये मिलेगा. कंक्लूजन्स क्या है? तो कंक्लूजन्स ये बता रहा है कि भाई रेसिप्रोकल ऑफ टोटल रेजिस्टेंस इन अ पैरेलल सर्किट, रेसिप्रोकल ऑफ टोटल रेजिस्टेंस इन अ पैरेलल सर्किट इज द सम और इक्वल टू द सम ऑफ टोटल ऑफ sum total of reciprocal of individual resistors. Sum बोलो या total of resistors, reciprocal of resistance बोलो, it's one and the same. So 1 upon RP is equal to sum total of all the resistance of the resistors. So that is 1 upon R1 plus 1 upon R2 plus 1 upon R3. तो 1 upon RP. तो आपको जब numerical solve करते हो, at that time you have to use this equation expression for the parallel circuit. Total resistance in a parallel circuit is always less than, तो less मिलेगा. अगर यहाँ पे 0.4 है, मान लो कि भाई resistance 0.4 ओम है, या तो फिर 1 ओम है या 2 ओम है, तो total resistance सबका मिला के कितना होगा? वो कम ही हो जा, लेकिन अगर सीरीज में था तो वो ज़्यादा हो जाता है. सम टोटल ऑफ ऑल द रेजिस्टेंस ऑफ द रेजिस्टर्स इज गोइंग टू बिकम
मोर देन द इंडिविजुअल रेजिस्टेंस, वो सीरीज में था। यहाँ पैरेलल में क्या होगा, जितना भी रेजिस्टेंस है रेजिस्टर का उसको हम ऐड कर देंगे तो सम टोटल उससे भी कम आएगा। सो दैट व्हाट इज द सेकंड पार्ट ऑफ द कंक्लूजन। सो आई होप यू अंडरस्टूड दिस। सो यू हैव टू यूज द सीरीज, फॉर सीरीज यू हैव टू यूज द फॉर्मूला RS is equal to R1 plus R2 plus R3, and for parallel you are going to use 1 upon RP is equal to 1 upon R1 plus 1 upon R2 plus 1 upon R3. Let us move on to the last part of the chapter, that is the EMF, electromotive force and internal resistance of a cell. See, it is not talking about a conductor, it is talking about a cell. So cell kaise banta hai? So केमिकल्स से बनता है। केमिकल्स के अंदर क्या होगा, इलेक्ट्रोलाइट्स होंगे। केमिकल्स के मतलब क्या होगा, यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करने वाला है वो इलेक्ट्रोलाइट्स होता है। इलेक्ट्रोलाइट्स ही इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करता है सेल के अंदर, नॉट टॉकिंग अबाउट अ वायर और नॉट टॉकिंग अबाउट एनी ऑफ द कंडक्टर। यहाँ पे हम केमिकल्स यूज़ करेंगे, इसलिए यहाँ पे वर्ड यूज़ किया है सेल, और हम वर्ड यूज़ करने वाले हैं इलेक्ट्रोलाइट। तो वो इंटरनल रेजिस्टेंस हो जाता है सेल का। सिर्फ रेजिस्टेंस होता तो कंडक्टिंग वायर का होता। अगर हम इंटरनल रेजिस्टेंस देखते हैं तो वो क्या आ जाएगा, इंटरनल रेजिस्टेंस किसका होगा, बैटरी का होगा। जैसे कि एज फॉर एग्जाम्पल एक्साइड बैटरी और एमेरॉन बैटरी जो होती है उसके अंदर केमिकल्स होते हैं, और उस केमिकल्स जो होता है वो इलेक्ट्रोलाइट होता है जो इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो करता है। तो उसका खुद का भी रेजिस्टेंस होता है, उसे कहते हैं इंटरनल रेजिस्टेंस। और जो वायर ज्वाइंट करते हैं और उस वायर से हम बल्ब जलाते हैं या तो कोई भी डिवाइस रन करते हैं, तो उस वायर होता है कॉपर का, तो कॉपर का खुद का एक रेजिस्टेंस आता है। जो बैटरी का जो रेजिस्टेंस है उसे कहते हैं इंटरनल रेजिस्टेंस, और जो वायर का जो रेजिस्टेंस होता है उसे कहते हैं एक्सटर्नल रेजिस्टेंस। सो लेट अस सी द इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स एंड द इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ अ सेल। बिलो फिगर शोज अ सेल इन एन ओपन सर्किट सच दैट द वोल्टमीटर इज कनेक्टेड इन अ पैरेलल टू द टर्मिनल्स ऑफ अ सेल। एज द वोल्टमीटर इन एन एक्सट्रीमली हाई रेजिस्टेंस इंस्ट्रूमेंट, देयरफॉर द करंट फ्लोइंग इन द एक्सटर्नल सर्किट इज प्रैक्टिकली नेग्लिजिबल। वो बता नहीं सकते क्योंकि बहुत हाई रेजिस्टेंस का इंस्ट्रूमेंट है इसलिए। एट दिस मोमेंट द डिफरेंस ऑफ द इलेक्ट्रिक पोटेंशियल रिकॉर्डेड बिटवीन द टर्मिनल्स ऑफ अ सेल, सी सेल, सेल का मतलब हो गया बैटरी, इज कॉल्ड इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। उस टाइम पे जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डेवलप होता है सेल के टर्मिनल्स में उसे कहते हैं इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। बराबर, फिर से एक बार, बिलो फिगर शोज अ सेल इन एन ओपन सर्किट सच दैट वोल्ट मीटर इज कनेक्टेड इन द पैरेलल टू द टर्मिनल्स ऑफ अ सेल। तो सेल जो केमिकल्स यूज़ करते हैं, जो इलेक्ट्रोलाइट हमने यूज़ किया है और सेल बनाया है, उसके जो टर्मिनल्स है, पॉजिटिव टर्मिनल्स, नेगेटिव टर्मिनल्स, उसके साथ में हमने वोल्ट मीटर ज्वाइन कर दिया। वोल्ट मीटर हमेशा बैटरी, सेल या तो कोई भी डिवाइस, रेजिस्टर हो, उसके पैरेलल में कनेक्ट करना है। पैरेलल का मतलब पता चला है ना आपको, हमने आगे ऑलरेडी देख लिया। पैरेलल के अंदर जहाँ पर पॉजिटिव एंड नेगेटिव टर्मिनल्स, दो रेजिस्टर हो या दो बैटरी हो या तो फिर वोल्ट मीटर एंड बैटरी हो या तो वोल्ट मीटर एंड रेजिस्टर हो, तो उसका टर्मिनल, पॉजिटिव टर्मिनल, नेगेटिव टर्मिनल, इन लोग का क्या हो रहने वाला है, कॉमन, तो उसे कहते हैं पैरेलल सर्किट। तो यहाँ पे पैरेलल में कनेक्ट किया है। जब पैरेलल में कनेक्ट किया और फिर देखा तो ऑलरेडी वोल्ट मीटर कैसा है, तो वोल्ट मीटर तो एक्सट्रीमली हाई रेजिस्टेंस इंस्ट्रूमेंट है, इसलिए करंट उसमें से जा रहा है वो पता भी नहीं चलेगा क्योंकि वो प्रैक्टिकली नेग्लिजिबल हो जाएगा एक्सटर्नल सर्किट में से। बराबर, तो उस टाइम पे जो पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होता है सेल के अंदर, यानी कि इसके अंदर, ये सेल है, इसके अंदर जो पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होता है उसे कहते हैं इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। द टोटल डिफरेंस इन द इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल बिटवीन द टर्मिनल्स ऑफ अ सेल व्हेन इट इज नॉट डूइंग एनी एक्सटर्नल वर्क, यानी कि कोई बाहर से कोई काम ही नहीं करता और तो फिर भी वो अपना पोटेंशियल डिफरेंस बता रहा है, दिखा रहा है, तो उसे कहते हैं EMF। क्योंकि देखो यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस करो, ये सर्किट कैसी है, ओपन, यानी कि करंट फ्लो नहीं हो रहा, और तो फिर भी यहाँ पर वो पोटेंशियल डिफरेंस बता रहा है, तो उसे क्या कहेंगे, EMF। सो दैट इज़ इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स एंड इट इज डिनोटेड बाई कैपिटल ई। इन द गिवन फिगर व्हेन अ करंट इज मेड टू फ्लो, अभी देखो अभी करंट फ्लो हो रहा है क्योंकि क्लोज सर्किट हो गई। ये सर्किट कैसी है, क्लोज सर्किट हो गई, यानी कि करंट फ्लो होना शुरू हो गया। जैसे करंट फ्लो होना शुरू हो गया, बराबर, कहाँ से, इन एन एक्सटर्नल सर्किट, यानी कि एक्सटर्नल सर्किट, ये तो इंटरनल था, ये एक्सटर्नल सर्किट हो गया, ये बाहर का सर्किट हो गया। इट ऑब्जर्व दैट द वोल्टामीटर रीडिंग ड्रॉप्स, तो वोल्टमीटर में जो रीडिंग है वो गिर रही है, यानी कि ड्रॉप हो रही है। द रीजन फॉर द ड्रॉप इज दैट द करंट फ्लो इन द एक्सटर्नल सर्किट
द इलेक्ट्रोलाइट ऑफ अ सेल ऑफर्स रेजिस्टेंस, क्योंकि वहां पे रेजिस्टेंस आ गया, क्योंकि सेल के अंदर भी तो क्या है, इलेक्ट्रोलाइट है, तो इलेक्ट्रोलाइट भी करंट्स को फ्लो करने के लिए उसको रेजिस्ट कर रहा है, इलेक्ट्रॉन्स को फ्लो करने के लिए रेजिस्ट कर रहा है, बराबर। सो रीजन फॉर द ड्रॉप, इसलिए वहां पे वोल्ट मीटर जो है वो उसका रीडिंग ड्रॉप बता रहा है, गिरा रहा है, गिर गया, दिखाता नहीं अच्छी तरह से, पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ता है, क्यों, क्योंकि वहां पे इलेक्ट्रॉन्स इलेक्ट्रोलाइट में से अच्छी तरह से मूव नहीं कर पाते, क्योंकि वो इलेक्ट्रोलाइट भी खुद एक क्या करता है, रेजिस्टेंस पैदा करता है, रेजिस्टेंस बनाता है। दिस रेजिस्टेंस ऑफर्ड बाय द इलेक्ट्रोलाइट ऑफ अ सेल, तो ये जो रेजिस्टेंस बन रहा है, समझ में आया, ये जो रेजिस्टेंस बना इलेक्ट्रोलाइट ऑफ अ सेल की वजह से, उसे कहते हैं इंटरनल रेजिस्टेंस। सो आई होप यू अंडरस्टूड द डिफरेंस बिटवीन द इंटरनल रेजिस्टेंस एक्सटर्नल। एक्सटर्नल रेजिस्टेंस का मतलब क्या, सो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस होगा इसके लिए, इंटरनल रेजिस्टेंस होगा इसके लिए। इंटरनल रेजिस्टेंस किसके लिए होता है, सेल के लिए, क्यों होता है, इलेक्ट्रोलाइट की वजह से, इलेक्ट्रोलाइट की वजह से। और एक्सटर्नल जो रेजिस्टेंस है वो किसका होता है, वो होता है कंडक्टर का। सो दैट इज द डिफरेंस बिटवीन द एक्सटर्नल एंड द इंटरनल रेजिस्टेंस। व्हेनेवर दे से इंटरनल रेजिस्टेंस, दैट मीन्स अ सेल और अ बैटरी इज कनेक्टेड वेयर द इलेक्ट्रोलाइट इज एक्टिंग एज द रेजिस्टेंस फॉर पैसेज ऑफ करंट और इलेक्ट्रॉन्स। ओके, लेट अस मूव ऑन टू द रिलेशनशिप, और यू कैन से द इंटरनल रेजिस्टेंस बिटवीन अपॉन द फॉलोइंग फैक्टर्स। रिलेशनशिप हम बाद में देखते हैं, पहले इंटरनल रेजिस्टेंस देख लो किसके इसके ऊपर। इंटरनल रेजिस्टेंस का मतलब स्मॉल आर, कैपिटल आर होगा तो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस जो कंडक्टर का होता है वो, और स्मॉल आर होगा तो इंटरनल रेजिस्टेंस किसका होगा, सेल, बैटरी, इलेक्ट्रोलाइट, वो सबका। इट इज इन्वर्सली प्रोपोर्शनल सरफेस एरियाज ऑफ द इलेक्ट्रोड्स इन कॉन्टैक्ट विद द इलेक्ट्रोलाइट, बराबर। इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू सरफेस एरिया, उसका मतलब क्या हुआ, मोर द सरफेस एरिया ऑफ एन इलेक्ट्रोड इन कॉन्टैक्ट विद द इलेक्ट्रोलाइट, लेस इज द इंटरनल रेजिस्टेंस। इंटरनल रेजिस्टेंस कम होगा, कब कम होगा, जब वो इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रोलाइट के कॉन्टैक्ट में होगा तब। इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द डिस्टेंस बिटवीन द इलेक्ट्रोड्स ऑफ अ सेल, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, जितना दूरी तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा, जितना कम रेजिस्टेंस कम हो जाएगा, क्योंकि जल्दी जल्दी फटाफट फटाफट एक इलेक्ट्रोड से दूसरे इलेक्ट्रोड में जाएगा इसकी वजह से। इट डिपेंड्स अपॉन द नेचर ऑफ नेचर कॉन्सेंट्रेशन एंड टेम्परेचर ऑफ एन इलेक्ट्रोलाइट, वो किसके ऊपर डिपेंड, इंटरनल रेजिस्टेंस किसके ऊपर डिपेंड करता है, उसका नेचर, कौन सा इलेक्ट्रोलाइट आपने यूज़ किया, कितना कॉन्सेंट्रेटेड है, टेम्परेचर क्या है इलेक्ट्रोलाइट का, वो सब इंपॉर्टेंट है इंटरनल रेजिस्टेंस के लिए। सो इफ एन इलेक्ट्रोलाइट इज वेरी डाइल्यूट, इंटरनल रेजिस्टेंस इंक्रीजेस, क्योंकि डाइल्यूट है इज द इंटरनल रेजिस्टेंस क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा। अगर इलेक्ट्रोलाइट स्ट्रांगली आयोनाइज है तो इंटरनल रेजिस्टेंस डिक्रीज हो जाएगा, और अगर टेम्परेचर बढ़ रहा है तो इंटरनल रेजिस्टेंस भी बढ़ता जाएगा। सो दिस आर द फैक्टर्स ऑन विच द इंटरनल रेजिस्टेंस डिपेंड अपॉन। दिस इज वन मार्क क्वेश्चन, एंड वॉट डू यू मीन बाई EMF एंड वॉट डू यू मीन बाई इंटरनल रेजिस्टेंस एंड एक्सटर्नल रेजिस्टेंस, दैट इज ऑल्सो वन मार्क क्वेश्चन। लेट अस सी द रिलेशनशिप, अभी रिलेशनशिप देखेंगे, रिलेशनशिप बिटवीन EMF यानी कि कैपिटल ई, पोटेंशियल डिफरेंस दैट इज वी, इंटरनल रेजिस्टेंस दैट इज आर, एंड द एक्सटर्नल रेजिस्टेंस। तो सबसे पहले सर्किट बनानी पड़ेगी आपको, या तो फिर एक्सपेरिमेंट के लिए सर्किट जोड़नी पड़ेगी, तो फिगर में बताया हुआ है कि इस तरह से आपने सर्किट ड्रॉ कर दिया, बराबर। एक्सटर्नल रेजिस्टेंस में आएगा आर, इंटरनल रेजिस्टेंस में आएगा स्मॉल आर। इंटरनल रेजिस्टेंस हमेशा सेल के लिए, सेल या बैटरी के लिए होता है, और वहाँ पे सेल और बैटरी बता दिया है, उसका EMF इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स है E। सो हियर दिस इज द एक्सटर्नल रेजिस्टर आर, दिस इज द इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर। लेट मी जूम, आई होप यू नाउ यू आर एबल टू सी, दिस वन इज द एक्सटर्नल रेजिस्टेंस, दिस इज द सेल। सो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के लिए कैपिटल आर, और इंटरनल रेजिस्टेंस के लिए स्मॉल आर, इसका EMF कितना आएगा, कैपिटल। सर्किट ऑलरेडी क्लोज है, यानी कि उसका मतलब ये हुआ कि करंट उसमें से फ्लो हो रहा है। सो लेट अस गो टू द थियरी पार्ट। सो हियर कंसीडर अ सेल ऑफ एन EMF E एंड द इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर कनेक्टेड इन अ सीरीज टू अ रेजिस्टर ऑफ एक्सटर्नल रेजिस्टेंस कैपिटल आर, सच दैट द करंट फ्लोइंग थ्रू द करंट फ्लोइंग थ्रू द सर्किट आई व्हेन द पोटेंशियल डिफरेंस कैपिटल V इज एट द एंड्स। तो यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस किसके लिए मेजर कर रहे हैं, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के लिए, आर के लिए। अप्लाइंग ओम्स लॉ वी गॉट वी इज इक्वल टू आई आर, और यू कैन से आई इज इक्वल टू वी अपॉन आर। और कंप्लीट सर्किट के लिए कितना आएगा, EMF ई कैपिटल ई अपॉन कैपिटल आर प्लस स्मॉल आर। सो दिस वन, ये
एक्सटर्नल सर्किट के लिए आएगा v इज इक्वल टू IR, देयरफोर I इज इक्वल टू V अपॉन R। और यहाँ पे कंप्लीट सर्किट के लिए कितना आएगा, I इज इक्वल टू E अपॉन R कैपिटल R प्लस स्मॉल R। सो नाउ बोथ ऑफ द करंट इज गोइंग टू रिमेन सेम बिकॉज इट इज टॉकिंग अबाउट ओनली वन सॉर्ट ऑफ अ सर्किट, तो करंट तो सेम रहने वाला है। तो यहाँ पे करंट का जो I का जो वैल्यू था V अपॉन R, वो हम यहाँ पे रिप्लेस करवाते हैं। सो यहाँ पे हमने रिप्लेस करवाया तो क्या मिला, V अपॉन R इज इक्वल टू E अपॉन कैपिटल R प्लस R। नाउ जस्ट द मैथमेटिकल, इसको उठा के यहाँ पे लेके गए, इसको उठा के यहाँ पे लेके गए, सो बोथ ऑफ देम क्रॉस मल्टीप्लाई करवाया तो क्या मिला, और ब्रैकेट ओपन किया तो V कैपिटल R प्लस V स्मॉल R इज इक्वल टू ER। नाउ V कैपिटल R को इस बाजू लेके गए, सो वी आर टेकिंग दिस सेट, सो इट बिकम्स वॉट, इट बिकम्स ER माइनस VR। नाउ टेकिंग V फ्रॉम हियर एंड ब्रिंगिंग इट डाउन, सो इट बिकम्स R इज इक्वल टू ER माइनस VR अपॉन V। नाउ R इज कॉमन हियर, सो अगर R को कॉमन निकाल रहे हो तो क्या मिलेगा, R इज इक्वल टू कैपिटल R ब्रैकेट E माइनस V अपॉन V। सो दैट इज अवर इक्वेशन, दैट इज अवर रिलेशन। हम आगे एक स्टेप और आगे कर रहे हैं, तो हमने यहाँ पर R अपॉन V, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ R अपॉन V को उल्टा कर दो तो वन अपॉन I आएगा, सो वन अपॉन I इज इक्वल टू ई माइनस वी, देयरफोर R इज इक्वल टू ई माइनस वी अपॉन I, E minus V upon I होगा यहाँ पर, सो दिस इज वॉट इट इज। सो दिस इज द रिलेशनशिप ऑब्टेन बिटवीन इंटरनल रेजिस्टेंस, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस, EMF एंड द पोटेंशियल डिफरेंस एज वेल एज यू कैन से विद द करंट। क्या कंक्लूजन मिला यहाँ से हमें, कंक्लूजन क्या मिला कि जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो क्या है, वो रेशियो है, किसका रेशियो है, तो कि प्रोडक्ट ऑफ रेजिस्टेंस एंड द ड्रॉप ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द टर्मिनल्स ऑफ अ सेल टू द पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द एक्सटर्नल रेजिस्टेंस, उसका वो रेशियो है। ड्रॉप इन द पोटेंशियल एट द टर्मिनल्स ऑफ अ सेल इज अ प्रोडक्ट, तो ये सेम, ये वाला जो पार्ट है वो सेम, सो ड्रॉप इन द पोटेंशियल एट द टर्मिनल्स ऑफ अ सेल इज अ प्रोडक्ट ऑफ वॉट, ये ड्रॉप हो गया दो टर्मिनल, ई दैट इज EMF माइनस पोटेंशियल डिफरेंस इज इक्वल टू द प्रोडक्ट ऑफ करंट एंड द इंटरनल रेजिस्टेंस। एंड वॉट इज द थर्ड वन, इफ अ लार्ज करंट इज ड्रॉन फ्रॉम अ सेल, अगर सेल में से बहुत ज़्यादा करंट हमने ड्रॉ कर दिया तो जो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है धीरे धीरे लो हो जाएगा, देन ड्रॉप इन द पोटेंशियल इज वेरी लार्ज, क्योंकि पोटेंशियल लार्ज हो गया, क्यों, क्योंकि हमने ज़्यादा करंट किस में से निकाल लिया, सेल में से, इसलिए रेजिस्टेंस, एक्सटर्नल सर्किट का जो रेजिस्टेंस है वो धीरे धीरे कम होता जाएगा। सो दीज आर ऑल द कंक्लूजन्स। एंड द लास्ट पार्ट, टर्मिनल वोल्टेज ऑफ अ सेल का मतलब क्या, वैन अ करंट इज ड्रॉन फ्रॉम अ सेल, टर्मिनल वोल्टेज ऑफ अ सेल, यानी कि जो पोटेंशियल डिफरेंस हो रहा है किसके बीच में, इलेक्ट्रोड्स के बीच में, किसके इलेक्ट्रोड्स होते हैं, सेल के इलेक्ट्रोड्स होते हैं, उसे कहते हैं टर्मिनल वोल्टेज। सो वैन अ करंट इज ड्रॉन फ्रॉम अ सेल, दैट इज द सेल इज इन अ क्लोज इलेक्ट्रिक सर्किट, द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द इलेक्ट्रोड्स, तो पता चला पोटेंशियल डिफरेंस किसका, इलेक्ट्रोड्स का, कहाँ पर है, सेल के अंदर, और सेल के अंदर क्या है, इलेक्ट्रोलाइट्स, क्योंकि ये सब टर्मिनल वोल्टेज और सब सेल का होता है, इंटरनल रेजिस्टेंस सेल का होता है, टर्मिनल वोल्टेज इलेक्ट्रोड्स का, वेर आर द इलेक्ट्रोड्स इन साइड द सेल, उसमें से क्या लेना है, हमें करंट लेना है, तो क्या डेवलप होगा, पोटेंशियल डिफरेंस किसके बीच में होगा, इलेक्ट्रोड्स के बीच में होगा, तो उस टर्मिनल ऑफ द सेल इज कॉल्ड एज टर्मिनल वोल्टेज। सो आई होप यू अंडरस्टूड द होल एपिसोड एंड द चैप्टर, दिस इज द एंड ऑफ अवर चैप्टर, वी आर गोइंग टू वर्क विद द न्यूमेरिकल्स लेटर इन द अनदर सेशन। If you have any doubts related to Ohm's law or ohmic and non-ohmic resistors, law of resistance, conductance, superconductors, superconductivity, critical temperature, or about EMF, internal resistance, external resistance, series connection, parallel connections, verification of Ohm's law, please let me know in the comment box. I will explain. Or you just have to see the videos over and over in order to understand the whole topic. Thanks very much guys, and thanks for your patience. If you have any comments, please let me know in the comment box. See you in the next episode.